आज हम बनाएंगे मेसी रोटी। ये हमारा है गेहूं का आटा, ये मक्की का आटा और ये चने का आटा। हम इन तीनों को मिक्स करेंगे। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और ये अजवाइन डालेंगे। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ी सी लाल मिर्च, वो आपकी मर्जी है, थोड़ा सा सूखा लेंगे। इसमें हमने घी डाल दिया 2 चम्मच। ये देखो हमारा आटा हो गया तैयार। हमने इसमें प्याज भी छोटे छोटे पीस काट के आटे में डाल लिए थे। ये आपकी चॉइस, आप डालो या ना डालो। और ये देखिए हमारी हो गई मेसी रोटी और पुदीने की चटनी और आम के अचार के साथ तैयार। प्लीज़ गाइस आप भी ट्राई कीजिए, फिर बताइए हमारी रेसिपी कैसी लगी।